दोस्तों ये हमारा बालकनी है और आज मैं दिखाने का मेरा ये उद्देश्य है कि दिल्ली में पानी की कई बार बहुत कमी हो जाती है। तो ये हमने बारिश का पानी इकट्ठा किया था। उधर लगातार बारिश हो रही थी और कल भी जो मैंने पौधों में पानी डाला था वो बारिश का ही पानी डाला था, क्योंकि यहाँ एक दिन छोड़कर पानी आता है और कल ठीक से पानी आया नहीं, तो अब कल पानी आएगा। तो हमने जो ये पानी बारिश का इकट्ठा किया है इसी पानी को पौधे में डालेंगे। और ये सारे हमारे इधर गुलाब जो मैंने